हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग एक होम थिएटर की रिपेयरिंग करने वाले हैं। ये जो है आप लोग देख सकते हैं टारगेट कंपनी का और टीटी 3010 एफएम का कुछ मॉडल है इसका। ये जो होम थिएटर है इसका प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो है साउंड आउटपुट नहीं आ रहा है। तो आज हम लोग इसको रिपेयर करने वाले हैं। अगर आप लोगों को आप लोग के घर में ऐसे कोई होम थिएटर है उसको रिपेयर करना चाहते हो तो आप लोग जो है इसको इजीली रिपेयर कर सकते हो। तो आगे जो है आप लोगों को वो देखने को मिलने वाला है। तो चलते हैं बिना टाइम इसको मतलब रिपेयर करना स्टार्ट करते हैं। ये जो है इसका प्रॉब्लम यही है कि इसमें जो है साउंड आउटपुट नहीं निकल रहा है, मतलब इनपुट तो ले रहा है लेकिन आउटपुट नहीं आ रहा है। ठीक है, कुछ स्पीकर वगैरह कनेक्ट करते हैं तो इसमें आउटपुट नहीं आ रहा है और बाकी ये जो है सारा चीज़ जो है रनिंग में है। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो है लाइट इसका जल रहा है। तब इसको हम लोग ऑन करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बताया कि ये ऑन नहीं हो रहा था तो इसको थोड़ा मतलब हमने काम करने के बाद ये जो है ऑन हो गया। तो इसमें जो है प्रॉब्लम जो है हमने सॉल्व कर चुके हैं, क्योंकि बीच में मैंने जो है वीडियो बंद कर दिया था क्योंकि मेरा बैटरी का फ़ोन का जो बैटरी है वो डाउन हो गया था, इसीलिए मैंने जो है वीडियो शूट नहीं कर पाया। इसके लिए सॉरी, लेकिन इसका जो प्रॉब्लम था वो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊँगा। तो इसका प्रॉब्लम ये था, इसका जो साउंड ऐसे है वो मैं दिखा देता हूँ आप लोग को। मैं खोल के रखा हूँ इसमें, पीछे देखो आप लोग, यहाँ जो है ये इसमें सिंगल साउंड ऐसे लगा हुआ है। तो इस ये जो है ख़राब था, जिसको हमने चेंज किया हुआ है। आप लोग देख सकते हैं ये वाला 2030 IC है। आप लोगों को दिख रहा होगा, फोकस करेंगे तो थोड़ा दिख जाएगा। मैं दिख रहा हूँ, फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन तो ये देख सकते हैं ये जो है 2030 IC है, आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये इसका ख़राब था, इसीलिए हमने जो है इसको चेंज करवा दिया और ये हमारा जो होम थिएटर है सही हो गया। ठीक है, तो ये अभी परफेक्टली काम कर रहा है। तो अभी मैं इसको आप लोग को चला के भी दिखाऊंगा। तो ये चीज़ का प्रॉब्लम आप लोग को दिखा देता हूँ। ये जो साउंड ऐसे है, ये वाला ये प्रॉब्लम था, तो ये जो है अभी हमारा सॉल्व हो चुका है। तो ये अभी मतलब आउटपुट दे रहा है। तो यहाँ देखो ये जो है ये ब्लूटूथ वाला नहीं है, ये जो है नॉर्मली अपना जो जैक वाला सिस्टम है। इसमें जो जैक वाला सिस्टम है बहुत बहुत पुराना होम थिएटर है, लेकिन इसका मतलब ये जो ट्रांसफर वगैरह है वो बहुत बढ़िया दिया हुआ है। और अभी मैं आप लोग को इसको चला के दिखाता हूँ कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है। तो मैं इसका जो है लॉक खोल देता हूँ फ़ोन का। तो मैंने सेटिंग करके अभी टेस्ट कर रहा था, तो इसलिए मैंने सोचा कि ये जो बातें हैं आप लोग को बताया जाए। तो अभी मैं एक गाना लगाता हूँ जो एनसीएस म्यूजिक होगा उसको लगाते हैं। तो इसमें मुझे कोई भी एनसीएस म्यूजिक नहीं दिखा रहा है, लेकिन इसके ये जो कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है, इसीलिए मैं जो है एक ऐसा ही गाना लगा देता हूँ। ठीक है, तो अभी नॉर्मली लगा देता हूँ एक गाना। तो ये देखो ये जो इसका साउंड जो है वो बहुत बढ़िया आ रहा है। तो इसको मैं थोड़ा म्यूट भी कर दूंगा, तो इसका बेस वगैरह भी मस्त बज रहा है। ठीक है, ये देख सकते इसका ढक्कन निकल गया है। तो ये जो है अच्छा खासा हमारा काम कर रहा है। तो मैं पुश कर देता हूँ ताकि ये जो है मुझे स्ट्राइक ना मिले। तो इसके वजह से कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है, लेकिन इसमें से कोई मेरे जो इस सेकेंडरी जो टूटा फूटा फ़ोन है इसको मैंने जो है ऐसे ही कोई मतलब रिपेयरिंग के काम में यूज़ करता हूँ। तो ये जो इसमें जो है जैक का सिस्टम है और मेरे फ़ोन में जो है जैक का सिस्टम नहीं है। तो ये जो है हमारा काम कर रहा है। तो मैंने जो है इसको ये जो है हमारा रिपेयर हो गया। तो आप लोग भी ऐसे ही इसका साउंड वॉइस ख़रीद के आपका जो भी मॉडल होगा आप घर पे लाके उसको मतलब अच्छे से रिपेयर कर सकते हो। ये एक छोटा सा वीडियो था आप लोग के लिए एक होम थिएटर का। तो मैं जो है बीच में स्किप कर दिया और आप लोगों को नहीं दिखा पाया, इसलिए सॉरी। तो ये फ़ोन का चार्जिंग की वजह से ये जो है मैंने रख दिया था। मैंने सोच रहा था कि इसका वीडियो नहीं बनाऊंगा, लेकिन मैंने सोचा कि आधा बनाया हूँ तो आप लोग को और बाकी का आधा जो है बता देता हूँ। तो यहाँ देखो ये जो पिन वगैरह है ये सब खराब हुआ है। ठीक है, तो आप लोग देखते हो इसमें बहुत मतलब प्रॉब्लम बहुत है। तो ये मैं मतलब बहुत पुराना मॉडल है, इसीलिए इसमें जो है बहुत दिक्कत है। लेकिन इसका बेस बढ़िया निकल रहा है। तो मैं इसका स्पीकर को निकाल देता हूँ ताकि आप लोग को जो इसका बेस में सुना पाऊँ कितना बढ़िया आ रहा है। ठीक है, तो मैंने इसका स्पीकर को हटा दिया। अभी गाना बजा के देखते हैं। ठीक है, तो स्पीकर के लिए जो है ना इसमें मतलब हमारा कोई भी ये नहीं आएगा। ठीक है, हाँ ये देख सकते हैं ये जो है इसका मतलब कोई भी दिक्कत नहीं देगा। तो देख सकते हो ये जो है इसका बेस बढ़िया निकल रहा है। तो आप लोगों को मैं सुना देता हूँ।
अच्छा अभी बेस निकल रहा है। पहले मतलब स्टार्टिंग में जो है ना, जो प्रॉब्लम था इसमें कोई भी आउटपुट नहीं निकल रहा था, ना ही स्पीकर का बेस का आ रहा था, ना ही कोई स्पीकर का आ रहा था, मतलब कोई किसी का भी आउटपुट नहीं आ रहा था। बस हमने आईसी पे थोड़ा काम किया तो ये जो है काम करने लगा। और इसमें मैं सोच रहा था कि इसमें ब्लूटूथ मॉड्यूल भी लगा दूं, लेकिन वो मुझे अभी मिल नहीं रहा है। मैंने कहाँ रखा हुआ हूँ वो मुझे ढूंढना पड़ेगा। इसको तो मैं बाद में जो है इसमें ब्लूटूथ भी इनबिल्ट कर दूंगा, ठीक है। वो कैसे करना है अगर मैं करती हूँ आगे तो आप लोगों को वो ज़रूर शेयर करूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं किसी एक और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तो ये हमारा एक छोटा सा होम थिएटर का प्रॉब्लम था जिसको हमने सॉल्व कर दिया। और आने वाले टाइम में अगर कोई दूसरा होम थिएटर आती है तो वो आप लोगों को मैं ज़रूर शेयर करूँगा, ठीक है। तो ये मैंने कुछ सामान जो है अपना सेटअप लगाया हुआ है, मैं अपना खुद का रिपेयरिंग का जो सेटअप है थोड़ा बहुत लगाया हुआ वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखो, ये जो सारा सामान है हमारा रिपेयरिंग का, जो भी सामान लगता है तो मैं यहाँ रखा हुआ हूँ। तो ये एक छोटा सा मतलब मैं जहाँ रिपेयरिंग करता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं किसी एक और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।